नमस्कार। हिचकी को हिक्कप्स के नाम से भी जाना जाता है। जब हमारी डायफ्राम मांसपेशियां बिना इच्छा के सिकुड़ जाती है या उन पे दबाव पड़ता है, जिसके कारण हमारा वोकल कॉर्ड, जिसे हम स्वर यंत्र बोलते हैं, अचानक दब जाता है और एक ध्वनि उत्पन्न होती है जिसे हिचकी व हिक्कप्स के नाम से जाना जाता है। हिचकी सामान्य भी होती है, जैसे तीखा पदार्थ खा लेने से। मुझे तो क्या होता है कि जब मैं लाल मिर्च खा लेता हूँ तब मुझे जरा सी भी लाल मिर्च तेज हो तो मुझे हिचकी उड़ जाती है। इसी तरह कई लोगों को तीखा पदार्थ खा लेते हैं तो हिचकी उड़ जाती है और उसे सामान्य हिचकी बोला जाता है। वो थोड़ी देर में अपने आप बिना किसी उपाय के ठीक हो जाती है। मगर कई लोगों को क्या होता है कि अंदरूनी शरीर के अंदर जो अंदरूनी अंग हैं, जैसे फेफड़े हो गए, दिल हो गया या लीवर हो गया या आंतड़ियाँ होगी या मान लीजिए भोजन नली होगी या गुर्दे हो गए, इनमें कोई बीमारी उत्पन्न हो जाती है जिसके लक्षण के रूप में हिचकी शुरू हो जाती है। हिचकी ज़्यादातर लोगों को नॉर्मली कुछ मिनटों में ही ठीक हो जाती है, मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको काफ़ी समय तक हिचकी आती है और बिना किसी इलाज के वो ठीक नहीं हो पाते। और कई बार ऐसे लोग भी आते हैं हमारे पास, तरह तरह की दवाइयाँ, तरह तरह का इलाज करके थक जाते हैं, मगर हिचकी बंद नहीं होती। अब मैं आपको हिचकी के लक्षण बता देता हूँ। हिचकी अपने आप में लक्षण ही है। जिन लोगों को हिचकी उत्पन्न हो जाती है उनको पेट में, छाती में, गले में खिंचाव उत्पन्न हो जाता है और उनको क्या होता है, सांस लेने में तकलीफ होती है, बोलने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होती है। ज़्यादातर लोगों को क्या होता है कि हिचकी आती है, शुरू होती है, कुछ ही हल्का फुल्के उपाय करने से बिल्कुल आराम आ जाता है, मगर कुछ लोगों की हिचकी लंबे समय तक रह जाती है। कई लोग ऐसे आते हैं जिनको खाना खाते समय हिचकी उठती है, पानी पीते समय हिचकी उठती है, सोते समय हिचकी उठती है, उनका सोना भी दुश्वार हो जाता है, इतने परेशान होते हैं लोग। बहुत जगह से इलाज करके परेशान हो जाते हैं। जब हम इलाज देते हैं तो कुछ समय में ही जल्दी भगवान की कृपा से बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, क्योंकि इलाज के साथ उनको बताया जाता है जी आपने ऐसे खान पान रखना है, ऐसे रहन सहन रखना है ताकि आप बिल्कुल ठीक हो जाएं। कुछ लोगों में देखा जाता है कि उनके लीवर में या पित्त की थैली में या अग्नाशय में, आमाशय में, दिल में या फेफड़ों में या मान लीजिए गुर्दे में या अस्थमा एलर्जी के कारण या आहार नली में संक्रमण के कारण भी हिचकी की शिकायत तंग करती है। कुछ लोगों को थायराइड की वजह से या गले में गांठ या गले में ट्यूमर की वजह से या गले में सूजन इन्फेक्शन के कारण भी बार बार हिचकी की शिकायत तंग करती है। कुछ लोग ऐसे भी देखे जाते हैं जो कोल्ड ड्रिंक बहुत ज़्यादा मात्रा में पीते हैं, चाय कॉफ़ी बहुत ज़्यादा मात्रा में पीते हैं, च्युइंगम बहुत चबाते हैं या टॉफ़ी बहुत चूसते हैं, तो उससे भी क्या होता है, एक्स्ट्रा की एयर अंदर जाती है, हवा बोलते हैं हम उसे, अंदर जो ज़्यादा मात्रा में हवा अंदर चली जाती है, उसके कारण भी हिचकी उत्पन्न हो जाती है। कई लोग तंबाकू ज़्यादा चबाते हैं उसके कारण या दारू ज़्यादा पीते हैं उसके कारण भी बार बार उनको हिचकी की शिकायत तंग करती है। कुछ लोगों को ऐसा देखा जाता है जो ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में भोजन कर लेते हैं, उसके कारण भी हिचकी की शिकायत तंग करती हैं। कुछ लोग ऐसे देखे जाते हैं कि अभी एसी में बैठे हैं, बाद में गर्मी में गए तो एकदम हिचकी शुरू हो जाती है, गर्मी से एकदम एसी में आए तब हिचकी शुरू हो जाती है, मतलब तापमान शरीर का बदलने के कारण भी हिचकी शुरू हो जाती है। कुछ लोग ऐसे भी देखे जाते हैं जिनको गर्म चीज़ें खाने से, गर्म दवाइयाँ खाने से, जैसे कुनैन वगैरह या कोई गर्म दवाई दे देते हैं, उसके कारण भी उनको अंदर सूजन इन्फेक्शन होता है, उसके कारण हिचकी शुरू हो जाती है। कुछ लोग ऐसे देखे जाते हैं जिनका वात और कफ प्रकृति है, जो उनके शरीर में वात और कफ दोष ज़्यादा रहता है और वो कफ वाली चीज़ें या वाय वाली चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जिसके कारण उनका कफ और वात दोष बढ़ जाता है, जिसके कारण हिचकी शुरू हो जाती है। अब मैं हिचकी को कैसे ख़त्म किया जाए इसके बारे में पहला घरेलू उपचार से शुरुआत कर रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको ये कहूँगा कि एक बर्तन में 1 कप पानी डालना है, सौंफ 1 चम्मच डालने हैं, पुदीना के जो पत्ते होते हैं वो 5 ग्राम लगभग 1 चम्मच के करीब वो भी डालना है और अच्छे से पकाना है। जब पक के पानी आधा कप बच जाए उसे नीचे उतार के उसमें स्वाद अनुसार मीठा, चाहे वो शहद मिला लीजिए चाहे मिश्री मिला लीजिए, दोनों में से कोई एक स्वाद अनुसार मिला के उसमें आधा नींबू निचोड़ के धीरे धीरे चाय की तरह उसे पीने से किसी भी तरह की हिचकी हो बिल्कुल शांत हो जाती है, ठीक हो जाती है। और ये ऐसा घरेलू नुस्खा है, छोटे से छोटे बच्चे और बड़े से बड़े व्यक्ति को आप दे सकते हैं।
जब हिचकी उठ जाती है ना तो थोड़ा लोग आसपास वाले परेशान हो जाते हैं कि या वही व्यक्ति परेशान हो जाते हैं, क्या उपाय करें जिससे हम बिल्कुल ठीक हो जाए। तो कुछ उपाय भी बता रहा हूँ जो घरेलू आसानी से किया जा सकता है, जिससे आप करके हिचकी को ठीक कर सकते हैं। जैसे जीभ है, जीभ को पकड़ के हल्का सा खींचे तो इससे हिचकी में फर्क पड़ता है, हिचकी ठीक हो जाती है। इसी तरह प्राणायाम जो होता है, जो सांस को खींचे और फिर थोड़ी देर होल्ड कर ले, फिर उसके बाद छोड़े। जैसे देखिए, ये उपाय हो गया। या जैसे मान लीजिए देसी घी गाय का है, उसे कटोरी में डाल के गर्म करके उसको नीचे उतार के हल्का गर्म रह जाए, उससे अच्छे से गले की और छाती की मालिश करने से भी हिचकी ठीक हो जाती है। इसी तरह पानी में 1 कप पानी में 2 चुटकी या 3 चुटकी सेंधा नमक डाल के उबाल के उसे मुंह में डाल के कुल्ला करके धीरे धीरे पी जाए या उसे फेंक दे, तो उससे भी हिचकी ठीक हो जाती है। इसी तरह गर्म पानी 1 गिलास करके उसमें आधा नींबू और थोड़ा सा स्वाद अनुसार मीठा या नमक, दोनों में से जो आपको पसंद हो वो डाल के उसे चाय की तरह पीने से भी हिचकी बिल्कुल ठीक हो जाती है। 1 चम्मच पानी को हल्का सा गर्म करके उसमें 1 चुटकी नमक डाल के और नीचे उतार के जब वो ठंडा हो जाए उसे किसी रुई में डुबो के नाक में डालने से भी हिचकी बिल्कुल ठीक हो जाती है। ये सब बड़े घरेलू नुस्खे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा कारगर नुस्खे हैं ये सारे के सारे। इसी तरह जब हिचकी उठ जाती है तो नॉर्मल हिचकी तो अपने आप थोड़ी छोटे मोटे नुस्खे करने से बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, मगर जो परेशान करने वाली हिचकी होती है उसमें मैं जो आपको उपचार बताने जा रहा हूँ उस उपचार को करें, और साथ में साथ रोगी को, जो हिचकी से परेशान लोग हैं, उनको तब तक खाने के लिए बस लिक्विड पे रखें जब तक उनकी हिचकी बिल्कुल जड़ से ख़त्म नहीं हो जाती। जैसे लिक्विड में दलिया दे, बिल्कुल पतला दलिया, खिचड़ी दे बिल्कुल पतली, दूध दे उनको पीने के लिए, जूस दे पीने के लिए, फल फ्रूट का जूस जो रस निकाल के दे, तो इन चीज़ों से, गुनगुना पानी पीने के लिए दे, इन चीज़ों पे रखें। जैसे लगे कि हिचकी ठीक होगी, अगले दिन से कुछ भी खाने पीने के लिए दे दें, भाई जो मर्जी खाओ, तुम्हारी छूट है। अब मैं आपको आयुर्वेदिक उपचार बताने जा रहा हूँ। आयुर्वेदिक उपचार में सबसे पहले सौंठ आपने 50 ग्राम लेनी है। अदरक को सुखा के जो बनती है उसे सौंठ कहा जाता है। इसी तरह आपने सूखे आंवले 50 ग्राम लेने हैं। मग पीपल 50 ग्राम लेनी है। इन तीनों को लाके, अब ये तीनों चीज़ें कहाँ से मिलेंगी ये भी बताए तो, जहाँ आप रहते हैं वहीं आसपास में जो पंसारी हैं, जो देसी दवाइयाँ, देसी जड़ी बूटियाँ रखते हैं, उनको पंसारी कहा जाता है। उनको कह के ये तीनों चीज़ें आप ले सकते हैं। तीनों चीज़ों को ला के अलग अलग पीस के पाउडर बना ले। जब तीनों का पाउडर बन जाए तो उन सबको एक जगह मिला के एक डिब्बे में डाल के रख दे। उस डिब्बे में से 1 चम्मच निकालना है और 1 चम्मच शहद मिला के अच्छे से उसे चाटना है। इसको चाटने के बाद 1 घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं है, तो हिचकी की दिक्कत बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। किसी भी तरह की हिचकी हो, किसी भी कारण से हिचकी हो, बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगी। और ये कितनी बार कर सकते हैं ये भी बताता हूँ। 1 दिन में 3 बार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, सुबह दोपहर शाम। हाँ, दूसरी बात मैं ये बता दूंगा, जो लोग दवाई को चाट नहीं सकते कोई बात नहीं, आप इसके पाउडर को, 1 चम्मच पाउडर को 1 कप पानी में डाल के अच्छे से उबाले। जब पानी आधा कप बच जाए उस पानी को छान के स्वाद अनुसार कुछ मीठा, चाहे उसमें देसी खांड मिला लीजिए, चाहे शहद मिला लीजिए, मिला के सुबह दोपहर शाम खाना खाने के आधे घंटे बाद इस्तेमाल करना। और इसको इस्तेमाल करने के बाद 1 घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं है, तो आपकी किसी भी प्रकार से अगर आपको हिचकी तंग कर रही है वो बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगी और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। दूसरा आयुर्वेदिक उपचार बता देता हूँ। हालम के बीज आते हैं, वो आपने क्या करना है, जैसे हम दलिया बनाते हैं, चाहे नमकीन दलिया हो, चाहे वो मीठा दलिया हो, चाहे वो दूध में दलिया हो, जैसे भी हो, उसका दलिया की तरह उसको बना के उसको खाने से भी हिचकी बिल्कुल ठीक हो जाती है। इसका स्वाद तो थोड़ा बेकार सा होता है, मगर मीठा या नमक डालने पे इसका स्वाद ठीक लगता है। अब मैं आपको रेडीमेड उपचार बता देता हूँ। रेडीमेड उपचार उनके लिए बताया जाता है जिनके पास समय का अभाव है, वो दवाइयों को पीस पूस नहीं सकते, तो उनके पास टाइम नहीं होता इतना, तो उनको बताया। मयूर चंद्रिका भस्म आता है, जो मोर के पंख आते हैं ना, उसमें एक मयूर चंद्रिका बनी होती है। उसको सारे पंखों को हटा के काट के कैंची से वो जो चंद्रिका होती है, वो चंद्रिका को लेके उसकी भस्म तैयार करी जाती है। उस भस्म को मिल जाएगी आपको किसी भी कंपनी की, आसानी से मयूर चंद्रिका भस्म आपको आसानी से मिल जाएगी। दवाई का नाम मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, कई लोगों को एक बारी में एक नाम समझ में नहीं आ पाता, तो कोई बात नहीं, मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। मयूर चंद्रिका भस्म, ये आपको किसी भी आयुर्वेदिक शॉप पे, देसी दवाइयों की दुकान पे आसानी से मिल जाएगी। इसको लाके 65 mg से लेके, मतलब जरा सी दवाई से लेके
500 mg तक आप इसको 1 चम्मच शहद में मिला के सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार चाटने से किसी भी प्रकार की आपकी किसी भी तरह से किसी भी कारण से आपको हिचकी उठ रही है वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। मगर यही ध्यान रखना, इसको चाटने के बाद 1 घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं है और आपने जब तक आपकी हिचकी ठीक नहीं होती तब तक लिक्विड आहार पे रहना है। कुछ भी आपने जो ज़्यादा ठोस आहार होता है वो नहीं लेना, ज़्यादा तीखा आहार होता है वो नहीं खाना है। जैसे हिचकी ठीक होगी अगले दिन से आप कुछ भी खाएं, कोई दिक्कत नहीं। और एक बात बताना चाहूँगा मैं आपको हर वीडियो में आपको 3 उपचार बताता हूँ, घरेलू उपचार, आयुर्वेदिक औषधि और रेडीमेड उपचार। तो तीनों उपचार में से केवल एक उपचार करना है। साथ में आप प्राणायाम जरूर करें और अपना गुनगुना पानी वगैरह लिक्विड आहार जरूर इस्तेमाल करें ताकि आपकी किसी भी कारण से अगर हिचकी उठी है वो बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाए। अब मैं आपको परहेज बताता हूँ। बिना परहेज के कोई दवा असर नहीं करती। तो सबसे पहले मैं आपको कहूँगा तीखा, तेज, मिर्च, मसालेदार चीज़ें ना लें। ज़्यादा गर्म दवाइयों का इस्तेमाल न करें। अगर आपका पित्त प्रकृति वाला शरीर है, गर्मी, क्योंकि देखिए आयुर्वेद में हमेशा इसीलिए पल्स देखा जाता है कि आपके शरीर को देख सके कि आपका शरीर ठंडी व कफ वाला है जिसे हम कहते हैं ठंडा शरीर, या वाय वाला है जिसे हम कहते हैं वात दोष वाला शरीर, या पित्त वाला शरीर है, गर्म शरीर है। तो आपको उसी अनुसार दवाई दी जाती है। अगर पित्त वाला शरीर है आपको ठंडी दवाई दी जाती है, अगर कफ वाला और वाय वाला शरीर है तो आपको गर्म दवाई दी जाती है ताकि आपका शरीर उसको सूट कर जाए। तो आपको जो आपका शरीर की तासीर है, पित्त शरीर है, कफ शरीर है, वात शरीर है, तो उस अनुसार अपना खाना खाएं। ज़्यादा अगर पित्त शरीर है तो ज़्यादा गर्म चीज़ों का इस्तेमाल ना करें, उससे भी आपको हिचकी की शिकायत हो सकती है। उड़द की दाल, मीट, अंडा, ज़्यादा दही, ज़्यादा लस्सी या ज़्यादा पनीर, ज़्यादा खोए का इस्तेमाल मत करें। ज़्यादा चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल मत करें। ज़्यादा जल्दी खाना मत खाएं। खाने को धीरे धीरे चबा चबा के खाएं। ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में खाना ना खाएं। तंबाकू ज़्यादा ना चबाएं। शराब का इस्तेमाल ज़्यादा ना करें। टेंशन ज़्यादा ना रखें। तब देखिए आपकी हिचकी कैसे बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगी। अब जो आपके लिए फ़ायदेमंद है ये बताएं तो पतला दलिया खाना आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। पतली खिचड़ी खाना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। नींबू पानी पीना या गर्म पानी पीना आपके लिए फ़ायदेमंद है। दूध पीना फ़ायदेमंद है। जूस पीना फ़ायदेमंद है। हरी साग सब्जियों का इस्तेमाल करना काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हरी साग सब्जियों से बना सूप का इस्तेमाल करना काफ़ी फ़ायदेमंद है। आप हिचकी को रोकने के लिए मिश्री का टुकड़ा मुंह में रख के उसे टॉफ़ी की तरह चूस सकते हैं। टॉफ़ी नहीं, मिश्री का टुकड़ा बोला है मैंने, मिश्री का टुकड़ा आपने चूसना है। इसी तरह छींक नहीं रुक रही होती तो घास उगी होती है, उसको धो के अच्छे से वो घास को नाक में डाल के छींक लाने से भी हिचकी बिल्कुल ठीक हो जाती है। कई लोगों को मैंने बताया, उससे उनको काफ़ी आराम मिला है। बर्फ़ का टुकड़ा मुंह में रख के चूसने से भी काफ़ी आराम मिलता है। और दोस्तों लास्ट में इतना ही कहना चाहूँगा कि मेरे बताए गए इन नुस्खों से अगर आपको पूर्ण लाभ मिलता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको पूर्ण लाभ नहीं मिलता तो आप नज़दीकी डॉक्टर से हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।